हे गाइस, अगर आपके पास Vivo Y300 प्लस 5G मोबाइल और आप उसमें रिंगटोन को चेंज करना चाहते हो तो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कैसे आप रिंगटोन को चेंज कर सकते हो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप फ़ोन की सेटिंग को ओपन करिए। जैसे आप फ़ोन की सेटिंग को ओपन करोगे तो इस तरीके से देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर देखिएगा तो एक ऑप्शन मिल रहा है साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर आपको क्लिक करना होगा। इस पर आप क्लिक करोगे तो इस तरीके से आ जाएगा। तो यहाँ पर नीचे की तरफ आना है और ऑप्शन मिलेगा फ़ोन रिंगटोन, तो आपको फ़ोन रिंगटोन पे जाना है और यहाँ पर जो भी आपको रिंगटोन पसंद आती है उसको आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो देखिए यहाँ पर आपको जो भी रिंगटोन पसंद आ जाए उसको आप सेलेक्ट कर लीजिए, तो आपकी ये रिंगटोन जो है वो सेट हो जाएगी। इसके अलावा कस्टम रिंगटोन पे जा करके आपके फ़ोन में जितने भी गाने पड़े होंगे वो शो हो जाएंगे, तो इनको भी आप यहाँ से सेलेक्ट करके सेट कर सकते हो। तो इस तरीके से आप रिंगटोन को चेंज कर सकते हो।